जब तुलसी का पौधा देने लगे, ये संकेत तो समझिए खुलने वाले हैं। आपके भाग्य और बरसने वाली है माँ लक्ष्मी की कृपा। आइए जानते हैं कौन से वो संकेत। लेकिन जानने से पहले, हे मेरे महादेव जी, जो कोई भी कमेंट में हर हर महादेव लिखकर वीडियो को लाइक शेयर करेगा, उसकी हर मनोकामना पूरी करना। चलो जानते हैं। नंबर 1, घर में रखे तुलसी के पौधे में यदि अच्छी खासी पत्तियां आ रही हैं तो यह शुभ संकेत है। इससे अच्छे समय के आने का संकेत मिलता है। नंबर 2, घर में लगा अचानक से हरा भरा हुआ तुलसी का पौधा शुभ संकेत देता है। यह बताता है कि जीवन में कोई बड़ी खुशी मिलने वाली है। नंबर 3, घर में उग रही तुलसी के नजदीक में स्वयं ही छोटे छोटे तुलसी के पौधे उग आएं तो समझ जाना माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर